खराटों से निजात के लिए भाप। खराटों से निजात के लिए पुदीने के पत्ते और सफ़ेदे के दरख्त के पत्ते ये पानी में डालें, इनको अच्छे तरीके से बॉयल करें और इसमें नमक डालें। इस पानी से भाप लें और नाक में पानी बार बार डालें। बाज़ औक़ात नाक की ये हड्डी या अंदर झिल्ली सूजने की वजह से सही तरीके से सांस नहीं ले सकता आदमी, उस वक्त ये खराटे लेता है। तो ये पानी बार बार डालें, पानी में नमक थोड़ा सा डालना है और पुदीने के पत्ते डालने हैं और सफ़ेदे के पत्ते डालने हैं। इस पानी को बॉयल करके इससे गरारे भी करें और नाक में भी डालें। इंशाअल्लाह ताला 3 से 5 दिन के अंदर आपके ये मसला ठीक हो जाएगा।